हेलो फ्रेंड्स, तो आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं कोल्ड ड्रिंक्स मशीन किस तरह इंस्टॉल किया जाता है। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम लोग अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए।